भाई सब रेडी हो? रेडी है, बिल्कुल रेडी, बिल्कुल। सो वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग गाइस। आज हम लोग हमारी पहली बाइक राइड पे जाने वाले हैं क्योंकि हमारे आकाश भाई ने ली हुई है ये नई एनएस, तो कल उठाई है। तो अब हम लोग ने प्लान बनाया अभी चारों लोग ने मिलके कि हम लोग जा रहे हैं आज कोलार डैम पे। कोलार की राइड है। तो शिवम भाई, हाँ भाई, पकड़ो ना कैमरा, चलो। तो भाई आकाश भाई क्या बोलते हो, ये बाइक माइक की पार्टी तो दोगे ना? पार्टी देंगे ना, तो पक्का है भाई। देख लो नई बाइक है, दिखाओ भाई शिवम अच्छे से। तो अभी मैं हूँ, आकाश है, ये अमान है, ये दोनों बाइक है हमारी, और ये पीछे ये खड़ा हुआ है ये छछूंदर। तो हम लोग जा रहे हैं अभी कोलार राइड पे। चलो। Damn, BT. Know a couple shooters that hit you on the block. Ain't a janitor, but I hit you with a mop. Better watch your friends, they quick to turn the odds. And a bitch nigga will play you for a thought. Ain't no stopwatch, yeah, my shit go TikTok. Jumping in out the bendo like it's hopscotch. My nigga in the kitchen and he whipping in the pot. सो भैया राइड पे जाने से पहले हमेशा टायर्स की हवा चेक करनी चाहिए। सो अभी हम लोगों ने यहाँ पे हवा चेक कराई है, तो थोड़ा बहुत लग रहा है कट आ गया। और यहाँ पे अभी देख रहे हैं, तो आज की राइड ही हमारी बहुत बेकार हो रही है। फर्स्ट राइड टायर में भी कट है, और अभी ये भाई हवा डाल। आकाश भाई ने इतनी तेज गाड़ी चलाई कि अमन भैया की ची फट गई भाई कसम से इसने बहुत बेकार गाड़ी चलाता है ये बंदा, इसको सेंस नहीं है। ये मैं इसके साथ नहीं बैठ रहा। आपको एनएस मुबारक हो भाई। ये बंदा ये वाली गाड़ी लेगा ना, ये जब तक पता नहीं है भाई बचेगा या नहीं, इस तरीके से चलाता है। तो भाई यहीं पे एक लो प्रोफाइल जीप का काम चल रहा है, मॉडिफाइड, बड़ी अच्छी लग रही है लो प्रोफाइल। नजर मार ही लेते हैं इस पर। टाटा का स्टीयरिंग है। तो भाई गाड़ी ठीक कराते हैं, गाड़ी में जो भी खामियां हैं वो सब कुछ सही करा के हम लोग निकलते हैं यहाँ से। तो मिलते हैं। I always chase the bag, I can never be late. Nigga want smoke with me, we blow him like a tree. We niggas can't compete with a young nigga like me. Nigga want smoke, give it to him, let him choke. Take me for a joke, you'll get your ass poked. Wanna be like Jeezy, boy, you better take some notes. Try to scheme on me, you could never be that low. Your girl wanna fuck, she meet me backstage every show. Two-tone drip, my rollie shine in the snow. K1B niggas be quick to let it blow. Who is this? Yeah, it's me. Yeah, I'm back on the beat. Blow a stack on my feet. Gucci silk on my sheet. Didn't even reach my peak. Not a cop on the petite. Fuck my bitch, you can keep. Foreign chick, she a freak. Bossed up in a week. No cap, I'm the sheep. Chick, she a freak. Bossed up in a week. No cap, I'm the sheep. तो फाइनली हम लोग पहुंच गए हमारे कोलार डैम पे। और ये राइड बहुत ही बेकार रही क्योंकि हमें गाड़ियों में हमारे हो गया था पेट्रोल खत्म, तो हम बहुत परेशानी से पहुंचे, बहुत टाइम लग गया हमको। आकाश भाई बहुत ही नाराज हैं, और ये देख सकते हो आकाश भाई बैठे हैं बहुत ही बुरे। देखो ये इसने 110 रुपये लीटर लिया। हाँ मैंने अपनी जिंदगी में, मैं कह रही हूँ भगवान कसम, 60 रुपए में मैंने पेट्रोल खरीदा, आप मानोगे नहीं। वही बात है, 110 रुपये लीटर में इसने पेट्रोल लिया। और भाई अभी हम लोग यहाँ पहुँच गए। बहुत ही अच्छी वाइब्स आ रही है, बहुत पॉजिटिव वाइब है, और बहुत ही एनर्जेटिक फील कर रहा हूँ मैं रहता हूँ। अभी भाई यहाँ पे हो रहा है सनसेट होने वाला है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम लोग सनसेट नहीं दिखा पाएंगे क्योंकि हमको सनसेट से पहले घर पहुंचना है। और यहाँ से आप लोग देखो जरा, कैमरा घुमाओ शिवम भाई, दिखाओ ये फॉरेस्ट वगैरह दिख रहा है, कितना मस्त आ रहा है। कितना बढ़िया लग रहा है। तो अब तो भाई एनर्जेटिक है नहीं, नाटक कर रहा है, कोई एनर्जी नहीं बची है। आप 5 घंटे 4 घंटे ट्रेवल करने के बाद में अगर आप में एनर्जी बच जाए तो आप इंसान नहीं, शक्तिमान हो। आप अपना कुछ ट्रीटमेंट करवाओ, क्योंकि इतनी एनर्जी नहीं बचती है गाड़ी कंटिन्यू चलाने के बाद में। इसके पास एनर्जी हो सकती है क्योंकि ये गाड़ी नहीं चला रहा था। जो बंदे के हाथ में कैमरा है, शिवम शर्मा, तो ये इससे पूछो अगर एनर्जी है कि नहीं। पूछो एक बार, बनी बता अपने बारे में बता। भाई बहनों, मेरा नाम शिवम शर्मा है, मेरी एनर्जी पूरी खत्म हो चुकी है। जो वेट वाला भी करते दांत निकालना साले। मैं तो सोच रहा हूँ कि ब्लॉग खत्म करके जल्दी से घर जाऊँ, मेरे तो ब्लॉग बनाने का भी मन नहीं कर रहा है। बाकी आप एनर्जी बहुत है मुझ में दोस्तों, मैं फुल भरपूर एनर्जी से भरा हुआ हूँ। लाइक मारना दोस्तों, ले बनाना भाई। आकाश सही बताओ कैसा लग रहा है यहाँ पे आके, मजा आया नहीं? मजा बचा नहीं, जिसे सब भाई मजे नहीं बचे इसके बचे। अमन भाई परेशान हो गए। अमन भाई क्या भाई चाहते हो घर, उसको घर से मतलब फोन आ रहे हैं। बहुत पागल लोग हैं ये, चूती एक टाइप से मान लो भाई, साइको है।
चालू होता है। चुप हो जा भाई, चुप हो जा। ये फालतू लोग हैं भाई, हमारी बुराई के कोई ध्यान मत देना, कोई सुनना मत, चलते हैं। तो भाई यहाँ के मैं, लेकिन नहीं हो सकता भाई ऐसा, अच्छा नहीं लगता। सो अभी हम लोग निकल रहे हैं। आई होप आप लोगों को ब्लॉग अच्छा, आई होप आप लोगों को ब्लॉग अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मेरा दोस्तों का बाय बाय, मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। TV doing top of class. And I'm clipping on you niggas like a dreadlock. ये बंद होता है, ये चालू हो जाता है, ये चालू होता है, ये बंद हो जाता है। मैं भाई तो सनसेट होने सबटाइटल मिल जाएगा, क्या बोल रहा है ये बंदा, सबटाइटल दूंगा मैं, नीचे रीड करना। वैसे क्या है कि ब्लॉगिंग करोगे ना तो ऐसे कुछ कुछ दोस्त हैं जो अपने जो बहुत परेशान हो जाएंगे, एक दिन गुस्से में खून कर देंगे। सो भाई आज ही इन्फॉर्म कर रहा हूँ, एक ये है और एक अमान है। अगर हमारे अनफॉर्चुनेटली सबटाइटल भाई अगर इनका बाखुदा खून हो जाता है तो देख लेना अपने हिसाब से। हाँ, उनके जिम्मेदार ये दोनों ही रहेंगे। सो मिलते हैं।